दोस्तों नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर प्रहलाद प्रसाद, जनरल फिजिशियन। दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल विहंगम हेल्थ में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है। जिनको बार बार छींकें आती है, बहुत पुरानी एलर्जी है, थोड़ी सी धूल और धुआं लगने पर छींक आनी शुरू हो जाती है, बार बार जुकाम होता है, नाक से पानी आता है, आँखों से पानी आता है, थोड़ी सी मौसम बदलने पर उनको जुकाम हो जाती है, फ्लू हो जाती है, खांसी हो जाती है, बलगम आना शुरू हो जाता है। अगर जगह कहीं ना कहीं चेंज करते हैं, इधर से उधर जाते हैं, तो वहाँ पहुँचते ही जगह चेंज करने पे उनको सर्दी जुकाम खांसी बुखार फ्लू ये उनके लिए मेहमान बन के खड़ा रहता है, उनको फ़ौरन हो जाता है। तो दोस्तों, मैं आप लोगों का इसका एक दवा बताऊंगा। आप लोग मेरे वीडियो के एंड तक बने रहेंगे, तभी सारी बातें जान पाएंगे। और दोस्तों, नए व्यूअर्स से गुजारिश है, रिक्वेस्ट जरूर दोस्तों, मेरे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर दो, लाइक करो, शेयर करो। ऐसे ही फुल कंटेंट पढ़े आप लोगों के लिए मैं लाते रहता हूँ। दोस्तों, यह एक बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। आजकल काफ़ी बड़ी आबादी एलर्जी से पीड़ित है। जैसा कि मैंने लक्षण बताया, थोड़ा सा धूल धुआं संपर्क में आए, सर्दी खांसी जुकाम फ्लू शुरू हो गया। जगह बदलने पर भी, प्लेस चेंज करने पर भी उनको सर्दी खांसी जुकाम बराबर हो जाती है। मौसम बदलने पर सर्दी खांसी जुकाम बराबर हो जाती है। किसी संपर्क में आने से भी सर्दी खांसी जुकाम उनको हो जाती है। ठंडा पानी से स्नान करने पर सर्दी खांसी जुकाम फ़ौरन हो जाती है। यानी वो परेशान हैं, बरसों से परेशान, इस डॉक्टर के यहाँ वहाँ जाकर के कई जगह से परेशान है, बरसों से परेशान है, वो ठीक नहीं होता है। तो दोस्तों, एक दवा आती है होम्योपैथ में, जस्टिसिया आधार तोड़ा। क्या बोला मैं? इस मेडिसिन का नाम है जस्टिसिया आधार तोड़ा। इसको 1 कप गुनगुने पानी में 10 बूंद डाल करके दिन में 3 बार लेना है। 1 सप्ताह में आपका जो भी एलर्जी की बीमारी है वो ठीक हो जाएगी। और इसको कम से कम 2 हफ्ता लेना है और यह ठीक हो जाएगी और हमेशा के लिए ठीक हो जाएगी। हाँ, थोड़ा सा अपने आप के अंदर आप परहेज करें, बदलाव करें, इम्यूनिटी बूस्ट करें। इम्यूनिटी बूस्ट के लिए आप चाहें तो जिंक की गोलियां लें। इसके अलावा आरोग्यवर्धनी वटी लें, ये सब आप ले सकते हैं। लेकिन भूल कर आप एंटीबायोटिक का इस्तेमाल ना करेंगे, नहीं तो बीमारी और बिगड़ जाती है, बार बार होने का खतरा बना रहता है। रियल में इसमें एंटीबायोटिक का कोई खास रोल नहीं होता। तो जस्टिसिया आधा तोड़ा का इस्तेमाल करेंगे तो एकदम सर्दी जुकाम एलर्जी की बीमारी ठीक हो जाएगी और बार बार नहीं होगी। समझ गए? तो आप इसका लाभ उठा सकते हैं, इसका इस्तेमाल कीजिए, लाभ उठाइए। समझ गए? चलिए, जय हिंद, जय भारत।